I am standing here on behalf of Nepal Christian Church. I am myself Pastor Arjun Rai. I'm from Nepal. So why we like to take this time is as a Nepal Christian Church, we would like to express our heartfelt thanks and gratitude towards Kuki Christian Church Assembly, India, especially the head office Manipur and also the Kuki Christian Church Manipur Synod. As we all know that from the month of May 2023, there was a horrible experience and incident in Manipur. So despite of all that circumstances and situation, since Nepal Christian Church ministry has been started since 2008, so it has been some 16, 17 years of running. So even this time in that situation, they have been always supportive in prayer and all the supports whatever they have been making for the Nepal Christian Church. So we would like to express from Nepal that, and also we would like to assure that our constant prayer and our solidarity is always with you, and we hope and pray that God will definitely bring the permanent solution in this incident and the circumstances whatever is still going. So on behalf of Nepal Christian Church, as a token of appreciation for their support and prayer for their heart, if I suppose to say the truth, then there are so many family here even in the service, whom I personally know, they have lost their house, they have lost their job, they have lost whatever they own. But after losing everything, they did not lose the heart for the mission. It is really praiseworthy. It's been like a recurring question in my mind, though I am living in Nepal. Often these questions comes in my mind. What a level of spirit and what a deep knowledge the community leaders, the spiritual leaders, they have enriched to the church. They have envisioned to the church and the community. So it's been always a recurring question in my mind. If such situation happen to be upon Nepali community and church, will our community be able to stand in this manner? How you have been standing firm? So I praise God to see that Romans chapter 8 verse 38 and 39 is being fulfilled. And through our naked eye, we could see that it has been fulfilled in your life. So we praise God for that. So we also request, please pray for us, pray for Nepal, that God has given us responsibility to do the ministry in Nepal so that we may be able to impact the people and the community with the same level of spirit. Despite of all horrible situation, we may be able to stand firm as a witness of Christ, and you have been the example for that. We praise God for that. So, as a token of love and as a token of appreciation, we would like to give token of love from Nepal Christian Church. So I'd like to call upon our Executive Secretary, Pastor Tilba Dukani, who will come forward. And I would like to request our Honorable Co. Dr. Tilun Kim, Administrative Secretary. So we'd like to present him. Thank you.
तो अभी हम इसी के साथ में कुकी क्रिश्चियन चर्च आसम सिनोद ने नेपाल के लिए बहुत काम किया है और एक प्रेम के प्रतीक हम लोग उन लोगों को भी देना चाहता है। कभी कभी कन्फ्यूज होता है कि जैसा हम लोग नेपाली लोग है, किसी को गोरखा बोल रहा है, किसी को नेपाली बोल रहा है, एक ही बेंच में बैठा है, एक साइड बैठने वाला गोरखा बोलता है, वो साइड बैठने वाला नेपाली बोलता है, कन्फ्यूज होता है। हमारा घर में भी ऐसे है, मेरा सबसे बड़ा भाई नेपाली है, उससे नेक्स्ट का गोरखा है, मैं नेपाली हो गया, मेरा पिताजी नेपाली हो गया है, इंडिया में गोरखा हो। इसलिए सिर्फ यहाँ में नहीं, नेपाल का गवर्नमेंट भी बहुत परेशान हो। इसीलिए 2019 से क्या किया, तुम लोग जितना गोरखा होना चाहता है उधर ही रहो, जितना नेपाली होना चाहता है इधर नेपाल में। सब बायोमेट्रिक सिस्टम क्या है, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड में भी बायोमेट्रिक सिस्टम किया है, क्योंकि कोई लोग 6 महीना गोरखा होता है, 6 महीना नेपाली होता है, कहाँ कभी बिता तक गोरखा होकर जाता है, उसके बाद में नेपाली बनता है। तो इसलिए अभी एडमिनिस्ट्रेशन जो मिनिस्ट्री ने भी बहुत ये किया है, होम मिनिस्ट्री ने नेपाल में, तो अभी कन्फ्यूज मत होइएगा, हम लोग नेपाली जो भी आया है नेपाल से, तो इसलिए नेपाल के लिए बहुत काम किया है और गोरखा लोग के लिए भी काम किया है ना। मगर हम लोग का दो चेहरा दिखता है, कभी गोरखा कभी नेपाली, हिंदी में कहावत है, जिसका जिसका जो दो चेहरा होता है उसको विश्वास करना बहुत तल्लीन होता है, नहीं कि नहीं, दो चेहरा होता है जो भी हो। मगर आज जो नेपाल ने काम किया है, इसलिए हम लोग नेपाल की तरफ से कुकी क्रिश्चियन चर्च आसम सिनोद को एक जो प्रेम का प्रतीक हम लोग देना चाहता है, इसलिए मैं आह्वान करना चाहता हूँ हमारा रेस्पेक्टेड पास्टर जो एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी मार्टिन जयराम, आप आगे आके इसको ग्रांट कीजिएगा। ये जो हम लोग दिया, ये देखने से थोड़ा अजीब सा लगता है, मगर ये नेपाल का मैप है, कोई कोई लोग देखने से क्यों अच्छा से नहीं बनाया ऐसा भी लगता है, मगर ये नेपाल का मैप है। हम लोग अभी तक प्रोविंस नंबर 1 का सिर्फ 5 डिस्ट्रिक्ट को कवर किया है और 6 प्रोविंस और 70 डिस्ट्रिक्ट और भी कवर करना है। आप लोग प्रार्थना कर दीजिए। 2008 से शुरू किया हमारा जो पायलट मिशनरी के रूप में हमारा पास्टर तिरबहादुर दानिया और हमारा जो मणिपुर सिनोद से हमारा जो आदरणीय पास्टर जेलुन किम और हमारा ऑनरेबल को डॉक्टर टेलुन किम और हमारे मिशनरी पास्टर पाओबोय दोंगेल, उन लोग सब एक पायनियरिंग रूप में जाके वहाँ में काम शुरू किया। अभी प्रभु का दया से 5 डिस्ट्रिक्ट में बढ़ा और अभी 25 चर्चेस हो गया है प्रभु का दया से। तो इसलिए अभी और जितना भी प्रोविंस बाकी है प्रोविंसेस, आप लोग प्रार्थना कर दीजिएगा और जब भी इस मैप को देख आप लोग को रिमाइंड भी हो सके बोल के हम लोग ये दिया हुआ है। और हम लोग फिर एक सीनेट को हम लोग देना चाहता है, वो है कुकी क्रिश्चियन चर्च नागालैंड सीनेट। नागालैंड सीनेट ने भी गुरखा के लोग ये बहुत काम किया है और एज ए टोकन ऑफ इन्विटेशन भी आप लोग देना चाहते हैं कि आप लोग भी नेपाल के लिए प्रार्थना कीजिएगा, नेपाल के लिए हम लोग सब मिलके काम करें बोल के। सो आईड लाइक टू कॉल रेस्पेक्टेड पास्टर साइमन हाउकिप, एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी ऑफ नागालैंड सिनोड। लास्ट में एक मैं कुछ खबर ही बताना चाहता हूँ। नेपाल के जो भी क्रिश्चियन स्टैटिस्टिक अगर हम देखें रेट ऑफ ग्रोथ 2011 में नेपाल में क्रिश्चियन रेट 1.4 हुआ था, 2022 में अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट सेंसस 17% हुआ प्रेस्पिट हुआ।